रेगिस्तान की सुनसान धरती पर एक तोता और उसका नन्हा बच्चा रहते थे। एक दिन दोनों एक पुराना ट्रैक्टर लाते हैं और दूर दूर से मिट्टी भरकर लाते हैं। बड़ा तोता बच्चे को सिखाता है और दोनों मिलकर मिट्टी से एक सुंदर सा घर बना लेते हैं। घर बनते ही दोनों बहुत खुश होते हैं और अंदर बैठकर आराम करने लगते हैं। तभी अचानक एक पीला तोता आता है और जलन में घर पर स्प्रे मार देता है। घर टूट जाता है और दोनों तोते रोने लगते हैं। लेकिन उनकी मेहनत हमें सिखाती है हार न मानना। तोते के लिए लाइक, सब्सक्राइब करें।